वाह इस बार अपन जाके यहाँ पे टेक्निकल आज साथ रहो ना सारे चीज तभी मजा आएगा। लेकिन जब अकेले स्पॉट पे रेस्ट करते तो बहुत मुश्किल है। अब हम भी उसमें प्लेयर लेके जाके स्पॉट पे भी बैठा होता है। इस बात अच्छे है मेडिसिन No, bro, no, no, बंदा कोई नहीं है। फेवरेट जगह है मेडिसिन। ये भाई को लूट करने देते हैं। बस एक गन उठा के कोई अच्छी सी M4 मिल जाए ना बस। चल M4 भी मिल गई वेस्ट और हाल है फिर चलते हैं रश करने। ये मैसेजेस सब करते हैं यार। मुझे लगता है डू नॉट डिस्टर्ब तो लगाना ही पड़ेगा। जब भी मरेगा किसी चलो जी वेस्ट मिल गई अब चाहिए बंदे। Let's go. I got supplies. अपने टीममेट्स का भी फायदा करवाते जाएं। M4 Come to me. वो देखना मेरी बहुत ही गंदी आती है बस मुझे गन मिल जाए मैं तो कहता हूँ बंदे मतलब जी आपके पास तो M4 आ गई मतलब फोन लेना तो मतलब ये Appreciated. जस्ट डू एंड डाई। वेट करना। Watch out. Danger ahead. M4 तेज है यहाँ पे सामने बंदे Watch out. अब मुझे पीछे भी बंदे हैं। खेलना पड़ेगा मुझे। Watch out. टॉर्चिंग पे तो पूरा चलेंगे ये FPP वाला किधर से आता है मोड इधर मेरा डिसेबल हो गया Watch out. Watch out. Come to me. इसको तो पूरा फिनिश करते हैं। बोर्ड था Marked a location. यार मैं ऊपर से बंदा नहीं नजर आया Watch out. एक किधर गया लो जी हमारे हाथ से भाग के क्या करें। यहाँ पे ये यार एक और सामान है। लो जी हमारे हाथ से भाग के। इस बात में मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा था।
भाई दो फुल स्टेप आ रहे थे मुझे आगे। अभी होलो चाहिए, होलो के बगैर मुझे मजा नहीं आएगा। Watch ये out! ग्रोनस में बंदे हैं, आओ चलो ऊपर से चलते हैं। मेरी वाली साइड पे आओ, इधर बंदे हैं ग्रोनस में। Let's go! मुझे ग्रोनस बिल्कुल भी नहीं पसंद। Marked a location. यार ये तो पूछ सकूं है मेरे करीब ही। Marked a location. Watch out! Watch out! इधर से ना यार। Come to me! भाई मैं मिड चेन Come बैठा to हूँ, me! एंड टू जोन से बैठ जाऊँ। Awesome. Help! Watch out! ये बहुत था। चलो लूट के अच्छी हो गई है। ओहो Marked a location. बंदे आए हैं मेरे पास, लेकिन मेरे पास उतनी यार। Let's go! चलो ये गेम तो अच्छा ही होता है। अच्छे का लेना निकल जाए। तो उन्हें पता नहीं किधर से आ रहा है। Marked a location. मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आता है थर्ड पार्टी करने में, लेकिन उससे ज़्यादा गुस्सा आता है जब मुझ पे थर्ड पार्टी होती है। अभी इधर ही कहीं आगे साउंड आया, मुझे मार के यहाँ गैप हो गया बंदा नीचे। अब मैं बाहर करो, बंदा किधर है? PM24 करो, आ गया साला। ये रेड Watch डॉट out! का बड़ी मसला है।
यार तभी मुझे रेड डॉट बिल्कुल ही पसंद, मेरा ग्लिच है यार रेड डॉट। एम में जाता ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं जाता। I need consumables. Awesome. लाइक चोरी हो गया मेरा। उसके पास भी होलो नहीं है, उसका चट्टू इससे लगा रहता है। लग लग होके जाना भाई। डरा दिया यार। आगे लगाया जोन कहाँ पर है? चले जोन का बेनिफिट जोन पे गया। बंदे कहीं और लड़ रहे हैं आगे। Marked a location. बंदे को रमेंगे बगाया 3। हाँ जो रह वही गए। चार तो बहुत ही गलत है। Watch out! Awesome. भाई ऐसे नहीं ना होता। मार I'm मैंने really खाई है। sorry. Watch एक out! बंदा इधर गई है। घर में है बंदा देखना। चलो शुक्र है टॉप 2 तो आ ही गए, नहीं तो बहुत ही मुश्किल हो रही थी यार। आजकल हर कोई हैवी प्लेयर बन गया, बस हम ही नूब रह गए। और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मुझे ले जाएगा। उसने कैंप करके बैठा हुआ है ये, उसे नजर आ रहा है। बंदा इधर ही है कहीं पे। इधर उसने चीजें फेंकी हैं। ब्रो वहाँ से तो निकल सकते हो, वहाँ नहीं होगा। क्या है किधर है बहन चो। अभी लास्ट बंदा और बहुत ही ज़्यादा तंग कर रहा है, मैं बहुत ही ज़्यादा। पता था ये इसमें जाना ही था, मेरे हाथ से ही जाना था इसमें। We're number one. चलो एटलीस्ट आज का डिनर